हमारा आज का टॉपिक है रोल ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन इन डाइजेशन ऑफ फूड। तो स्मॉल इंटेस्टाइन है, इसकी जो लेंथ है वो अबाउट 6 मीटर लॉन्ग है भैया। और इसके 3 पार्ट होते हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन इज डिफरेंशिएटेड इनटू 3 पार्ट्स। जो सबसे अपर पार्ट है इसका, इट इज कॉल्ड डोडिनम। ये स्टमक से निकलता है। जो फर्स्ट पार्ट है उसको डोडिनम बोलते हैं। उसके बाद जो ये हाईली फोल्डेड पोर्शन है, मिडल पोर्शन इसका, इसको बोलते हैं जेजुनम। और जो लास्ट का पार्ट है इसका, जो स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन के साथ मिलता है यहाँ पे लास्ट में, ये है इलियम। तो जो स्मॉल इंटेस्टाइन है 3 पार्ट्स में डिवाइडेड है, डोडिनम, जेजुनम और इलियम। जो मैक्सिमम डाइजेशन है फूड का और एब्जॉर्प्शन, मैक्सिमम डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड टेक्स प्लेस इन स्मॉल इंटेस्टाइन। इसका एक रीजन है, मैक्सिमम डाइजेशन स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर क्यों होता है। देखिए, जो अगर इसके एक छोटे से पोर्शन को अगर हम मैग्नीफाइड करें, ये इसका स्मॉल पार्ट मैग्नीफाई करके बना रखा है। ये इनर साइड है, स्मॉल इंटेस्टाइन का ल्यूमन है, ये जो अपर साइड है, ये इसकी आउटसाइड है। ये स्मॉल इंटेस्टाइन की वॉल है। तो जैसा कि डायग्राम में भी आप आसानी से देख सकते हैं, इसकी जो वॉल है, ये इसमें इनफोल्डिंग है, काफी सारी फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस हैं। ये जो इनफोल्डिंग है, इनको विली बोलते हैं। विली की वजह से स्मॉल इंटेस्टाइन का जो इंटीरियर है, उसका सरफेस एरिया काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, जिसकी वजह से फूड को डाइजेस्ट होने के लिए और एब्जॉर्ब होने के लिए अप्रोप्रिएट एरिया मिल जाता है। और उसके बाद फिर इसमें ये जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर है विली के ऊपर, इनको माइक्रोविली बोलते हैं। इनका नाम है माइक्रोविली। These microvilli further increase the interior surface area of small intestine। तो इनकी वजह से भी, माइक्रोविली की वजह से भी सरफेस एरिया काफी इंक्रीज हो जाता है। तो एक तो मेन रीजन ये है कि भाई मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन स्मॉल इंटेस्टाइन में क्यों होता है और डाइजेशन क्यों होता है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर मैक्सिमम, क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर हर तरह के फूड को डाइजेस्ट करने के लिए एंजाइम्स मिलते हैं। जैसा कि हमने पिछले लेक्चर्स में भी बताया था कि स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर एक तो पेनक्रिएटिक जूस है, वो एंटर करता है पेनक्रियाज से। और दूसरा, लिवर बाइल जूस सिक्रीट करता है, जिसको गोल ब्लैडर के अंदर स्टोर किया जाता है और डाइजेशन के टाइम पे स्मॉल इंटेस्टाइन में ही एंटर करता है बाइल जूस में। तीसरा, इंटेस्टाइन के अंदर जो इंटेस्टाइन की वॉल है, इसमें जगह जगह पे स्पेशल ग्लैंड्स भी प्रेजेंट है, जिनको इंटेस्टिनल ग्लैंड्स बोलते हैं। ये ग्लैंड्स इंटेस्टिनल जूस बनाती हैं और इंटेस्टिनल जूस के अंदर भी हर तरह के फूड के डाइजेशन के लिए एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं। पहले एक बार इसके स्ट्रक्चर के बारे में देख लेते हैं, इसमें किस तरह की ग्लैंड्स प्रेजेंट हैं। देखिए, 2 मेन ग्लैंड हैं स्मॉल इंटेस्टाइन की वॉल में। 2 मेन ग्लैंड्स होते हैं, एक तो है क्रिप्ट ऑफ लीबरकू और दूसरी है बर्नर्स ग्लैंड। जो क्रिप्ट ऑफ लीबरकू है, ये ग्लैंड ये मेनली एंजाइम सेक्रेट करती हैं, ये बनाती हैं एंजाइम्स। और जो बर्नर्स ग्लैंड हैं, ये बनाती हैं वाटरी फ्लूइड। जिसका पीएच 8.3 है। तो जो इंटेस्टिनल जूस बनता है वो बेसिक होता है नेचर में, जिसका पीएच होता है अबाउट 8.3। जो क्रिप्ट ऑफ लिबरकू है, इसमें 2 तरह की सेल होती हैं, एक तो है आर्जेंटेफिन सेल्स और दूसरी है पेनेथ सेल्स। ये वाली है पेनेथ सेल्स। जो ये पेनेथ सेल हैं, ये सिक्रीट करती हैं एक एंटीबैक्टीरियल सब्सटेंस जिसका नाम है लाइसोजाइम। बैक्टीरिया को किल करता है। और जो ये आर्जेंटेफिन सेल हैं, ये सिक्रीट करती हैं सेरोटोनिन, सेरोटोनिन, जो कि वैसो कंस्ट्रिक्टर की तरह काम करता है। अब हम पढ़ेंगे स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर जो ये ग्लैंड्स हैं, इंटेस्टिनल ग्लैंड्स, ये कौन कौन से एंजाइम सिक्रीट करती हैं।
इंटेस्टिनल जूस के अंदर कौन कौन से एंजाइम्स प्रेजेंट है? कार्बोहाइड्रेट्स को डाइजेस्ट करने के लिए अमाइलेज एंजाइम, जिसको हम पैनक्रिएटिक अमाइलेज बोलते हैं। अमाइलेज क्या करता है? कार्बोहाइड्रेट्स को डाइजेस्ट करता है। प्रोटीन को डाइजेस्ट करने के लिए पेप्टाइडेज, ये प्रोटीन्स को डाइजेस्ट करता है। लिपिड्स को डाइजेस्ट करने के लिए लिपेज, लिपिड्स को डाइजेस्ट करेगा ये। और न्यूक्लिक एसिड्स को डाइजेस्ट करने के लिए न्यूक्लिएज, ये न्यूक्लिक एसिड्स को डाइजेस्ट करता है, आरएनए डीएनए को। इसके अलावा इसमें एक स्पेशल एंजाइम और होता है जिसका नाम है एंटीरोकाइनेज, एंटीरोकाइनेज। इसका मेन रोल है, ये ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में कन्वर्ट करता है। और ट्रिप्सिन कहाँ बनता है? पैनक्रियाज में। ये था इनके एंजाइम्स के बारे में, कौन सा एंजाइम किस तरह के फूड को डाइजेस्ट करता है। तो ऑलमोस्ट हर तरह के फूड के डाइजेशन के लिए स्मॉल इंटेस्टाइन में एंजाइम्स प्रेजेंट हैं। यही मेन रीजन है कि स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर मैक्सिमम डाइजेशन ऑफ फूड टेक्स प्लेस। अब हम पढ़ेंगे कि मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन क्यों होता है इसके अंदर, मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन क्यों होता है और कैसे होता है। एब्जॉर्प्शन का मतलब है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर जो डाइजेस्टेड फॉर्म में जो फूड प्रेजेंट है उसका ब्लड में मिल जाना, ब्लड तक पहुंच जाना। ये है ब्लड वेसल जो स्मॉल इंटेस्टाइन तक पहुंचते हैं। ये बिल्कुल यहाँ अंदर तक जाते हैं। अभी सिंपलिसिटी के लिए ये मैग्नीफाई करके थोड़ा सा बड़ा बना रखा है। ब्लड वेसल्स के साथ में लिम्फ वेसल भी आते हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन तक जो लिम्फ वेसल आता है उसको बोलते हैं लैक्टील, उसका नाम होता है लैक्टील। अब जितने भी तरह का फूड है, देखो जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं वो किस में डाइजेस्ट हो जाते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर? वो तो बना देते हैं ग्लूकोज। प्रोटीन्स हैं वो किस में कन्वर्ट हो जाएंगे? अमीनो एसिड्स में। जो न्यूक्लिक एसिड हैं वो कन्वर्ट हो जाएंगे फॉस्फेट, शुगर और नाइट्रोजन बेस में। और जो लिपिड्स हैं वो कन्वर्ट हो जाएंगे फैटी एसिड और ग्लिसरॉल, फैटी एसिड्स प्लस ग्लिसरॉल। ग्लूकोज, अमीनो एसिड एंड न्यूक्लिक एसिड्स, ये तो डायरेक्टली ब्लड में जाते हैं, ब्लड वेसल के अंदर इनका होता है डायरेक्टली एब्जॉर्प्शन। और जो फैटी एसिड ग्लिसरॉल हैं ये ब्लड वेसल में, यहाँ ब्लड वेसल में एंटर ना करके ये डायरेक्टली जाते हैं लिम्फ वेसल के अंदर। अब एक बार लिम्फ वेसल के बारे में भी बता दें भी। देखिए जो ब्लड वेसल्स होते हैं उनकी वॉल्स सिंगल लेयर है, बिल्कुल थिन। तो पूरी बॉडी के अंदर अलग अलग पार्ट्स में ब्लड का कुछ पोर्शन बाहर निकलता रहता है इनसे, जिसमें आरबीसी तो होती नहीं, मैक्रोमोलिक्यूल्स नहीं होते, लेकिन वाटरी सब्सटेंस है, डब्ल्यूबीसी भी होती है इसके अंदर। इसको हम एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड बोलने लग जाते हैं। ये जो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है, अब इसमें डब्ल्यूबीसी हैं, कुछ एक और दूसरे एसेंशियल कंपोनेंट भी होते हैं ब्लड के, तो ये वापस ब्लड में मिलाना जरूरी होता है। अब जो ये ब्लड वेसल में से निकल गया ब्लड का पोर्शन, ब्लड वेसल्स के साथ में एक और
जाल सा बिछा हुआ है दूसरे वेसल्स का, जिनको हम लिम्फेटिक वेसल्स बोलते हैं। अब सपोज करो ये है लिम्फेटिक वेसल। ये जो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड था, जो ब्लड से निकल गया था ब्लड वेसल से, ये एंटर कर जाता है लिम्फेटिक वेसल्स के अंदर। और लिम्फेटिक वेसल्स सारे बॉडी ऑर्गन से अब इसको कहने लग जाते हैं लिम्फ। जब ये इसमें एंटर करता है तो इसको लिम्फ बोलने लग जाएंगे। तो लिम्फेटिक वेसल सारे बॉडी ऑर्गन्स का लिम्फ इकट्ठा करके उसको वापस ब्लड वेसल्स के अंदर छोड़ देता है। हार्ट हार्ट के बिल्कुल साइड में मेन वेन के अंदर इनको एंटर करवा देता है। तो जो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल है, ये मिल जाएंगे लिम्फेटिक वेसल के अंदर, लैक्टिल के अंदर, और यहाँ से ये डायरेक्टली ट्रांसपोर्ट किए जाएंगे ब्लड के अंदर। बाकी जो ये ग्लूकोज, अमीनो एसिड और न्यूक्लिक एसिड्स हैं, ये डायरेक्टली हार्ट तक नहीं जाते। देखो ये इसको हम हेपेटिक पोर्टल सिस्टम बोलते हैं। ये एक तरह का डिफेंस मैकेनिज्म है हमारे अंदर। सपोज करो फूड के अंदर कोई टॉक्सिक सब्सटेंस आ जाए, अब अगर वो डायरेक्टली हार्ट तक चला जाए तो हार्ट तो उसको पूरे बॉडी ऑर्गन में सर्कुलेट करेगा, पंप करेगा ब्लड को। इसीलिए जो ये जो ब्लड वेसल हैं, जो इन स्मॉल इंटेस्टाइन से निकलेंगे, इनको हम इंटेस्टिनल वेन भी कह सकते हैं। तो ये ब्लड वेसल पहले लीवर तक जाएंगे। इस फूड को लेके ब्लड पहले लीवर तक जाएगा। लीवर चेक करेगा फूड को कि भाई कोई टॉक्सिक सब्सटेंस तो नहीं है। लीवर में अलग अलग तरह की सेल होती हैं। कुछ सेल ऐसी हैं जो डायरेक्टली एंगल्फ कर लेती हैं फॉरेन सब्सटेंस को, बैक्टीरिया वगैरह को, जैसे मैक्रोफेग्स वगैरह है लीवर के अंदर। तो लीवर अगर कोई टॉक्सिक सब्सटेंस है तो लीवर उस सब्सटेंस को पहले डिटॉक्सिफाई करेगा। उसके बाद लिवर में से वेन निकलेगी, हेपेटिक वेन, और वो वेन ब्लड को लेके जाएगी हार्ट तक। उसके बाद हार्ट उस ब्लड को, जिसके अंदर फूड प्रेजेंट है डाइजेस्टेड फॉर्म में, उस ब्लड को पूरे बॉडी ऑर्गन्स में सर्कुलेट करेगा और हर एक टिश्यू को वो जो डाइजेस्टेड फूड है वो ऑब्टेन हो जाएगा। तो ये था। मैं अच्छा, अब देखो ये क्वेश्चन भी पूछते हैं भी कई बार, जो इनका जो एब्जॉर्प्शन है लिपिड्स का, यानी कि फैटी एसिड और ग्लिसरॉल का जो एब्जॉर्प्शन है वो बाकी के फूड से डिफरेंट कैसे है। तो ये आपको बता दिया है कि भाई जो सारे फूड कंपोनेंट्स हैं वो डायरेक्टली ब्लड में एब्जॉर्ब होते हैं, लेकिन फैटी एसिड और ग्लिसरॉल हैं ये डायरेक्टली लैक्टिल में लिम्फ वेसल के अंदर एब्जॉर्ब होते हैं। ये लीवर से होके नहीं गुजरते बल्कि डायरेक्टली ब्लड में ही ये रिलीज कर दिए जाते हैं इस लैक्टिल के। अब इसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद स्टार्ट होती है लार्ज इंटेस्टाइन। देखिए जितना भी डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन फूड का जितना भी होना होता है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में ही हो चुका होता है। लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर कोई भी एंजाइम नहीं बनता फूड के डाइजेशन के लिए। इसका सिंपल सा रोल है कि भाई ये वाटर को रीएब्जॉर्ब कर लेती है, एक्स्ट्रा वाटर को, और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करती है, जिसकी वजह से जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट होके रेक्टम में इकट्ठा हो जाता है फिकस की फॉर्म में। तो जो लार्ज इंटेस्टाइन है इसके भी तीन पार्ट होते हैं। जो स्मॉल इंटेस्टाइन से कनेक्टेड है इसको बोलते हैं सीकम। उसके बाद जो ये इन्वर्टेड सी शेप का है लंबा सा पोर्शन, ये सारा होता है कोलोन यहाँ तक। उसके बाद इसका लास्ट पार्ट है, ये होता है रेक्टम। तो ये था स्मॉल इंटेस्टाइन का क्या रोल है डाइजेशन में और एब्जॉर्प्शन में। तो डाइजेशन का जो टॉपिक है हमारा वहीं ख़त्म करते हैं। अब हम स्टार्ट करेंगे ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम।
इसको एक बार दोबारा बता देते हैं, भैया आवाज में दिक्कत थी थोड़ी सी, आवाज साफ नहीं आ रही थी। तो अब हम पढ़ेंगे ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में। ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम में तीन मेन पार्ट हैं, हार्ट, ब्लड वेसल्स एंड ब्लड। तो पहले पढ़ेंगे हार्ट का डायग्राम। ये एलएस है, लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन है ये ह्यूमन हार्ट का। ह्यूमन हार्ट चार पार्ट में डिवाइडेड है। जो अपर के जो ये टू पार्ट्स हैं इनको एंट्रियम बोलते हैं, और जो नीचे के ये जो पार्ट्स हैं इनको वेंट्रिकल्स बोलते हैं। ये है लेफ्ट एंट्रियम, ये है राइट एंट्रियम। ऐसे ही ये है लेफ्ट वेंट्रिकल, ये है राइट वेंट्रिकल। हार्ट के अंदर चार मेन ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होते हैं। देखिए ये है पुल्मोनरी वेन, ये लंग्स से प्योर ब्लड लेके आता है ये ब्लड वेसल, और हार्ट के अंदर एंटर करता है लेफ्ट एंट्रियम के अंदर। यहाँ से ब्लड एंटर करेगा लेफ्ट वेंट्रिकल में। उसके बाद है मेन ओयोटा। लेफ्ट वेंट्रिकल से प्योर ब्लड मेन ओयोटा में एंटर करेगा, यहाँ से सारे बॉडी ऑर्गन्स तक सप्लाई किया जाएगा। इसमें से फिर छोटी छोटी आर्टरी निकलेंगी जो सारे सारे बॉडी टिश्यूज तक पहुँचती है। उसके बाद है पुल्मोनरी आर्टरी। पुल्मोनरी आर्टरी राइट वेंट्रिकल में से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लंग्स तक लेके जाता है, वहाँ पे ब्लड प्योर हो जाता है, ऑक्सीजनेटेड हो जाता है, और उस ब्लड को फिर पुल्मोनरी आर्टरी वापस हार्ट तक पहुँचाती है। ये है मेन वेन, सारे बॉडी ऑर्गन से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को इकट्ठा करके ये हार्ट के राइट एंट्रियम में रिलीज कर देगी। यहाँ से ब्लड जाएगा राइट वेंट्रिकल में, राइट वेंट्रिकल में से ये एंटर कर जाएगा पुल्मोनरी आर्टरी में, और यहाँ से लंग्स में जाएगा फॉर प्योरिफिकेशन। जो हार्ट की वॉल्स हैं, हार्ट वॉल्स आर मेड अप ऑफ कार्डिक मसल्स, कार्डिक मसल्स की बनी हुई हैं। कार्डिक मसल्स ऐसी मसल्स हैं जो सिर्फ हार्ट की वॉल्स में ही पाई जाती हैं, हमारी बॉडी में और कहीं भी नहीं पाई जाती, और ये इनवॉल्यूंटरी मसल्स होती हैं। लेफ्ट एंट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में दो वॉल्स हैं, इनको बोलते हैं बाइकस्पिड वॉल्स। ऐसे ही राइट एंट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में तीन वॉल्स होती हैं, इनको बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्स। जब ब्लड एंट्रियम में से वेंट्रिकल में एंटर करता है उस टाइम पे ये ओपन हो जाती हैं। जब वेंट्रिकल्स फुल हो जाते हैं ब्लड के तो ये क्लोज हो जाती हैं, ताकि ब्लड वापस एंट्रियम में एंटर ना कर पाए, और उसकी वजह से ब्लड प्रेशर क्रिएट होता है, जिसकी वजह से ब्लड एंटर कर जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल में से एंटर कर जाएगा मेन ओयोटा में, राइट वेंट्रिकल में से एंटर कर जाएगा पुल्मोनरी आर्टरी के अंदर। तो ये तो था इसके स्ट्रक्चर के बारे में। अब हम पढ़ेंगे ब्लड वेसल्स के बारे में। ब्लड वेसल से पहले डबल सर्कुलेशन का और इसी डायग्राम में बता देते हैं। डबल सर्कुलेशन, डबल सर्कुलेशन क्या है और इसका सिग्निफिकेंस क्या है। देखिए एक ह्यूमन के अंदर एक ही टाइम पे जो ब्लड है वो दो रूट्स में फॉलो करता है। सबसे पहले तो जो राइट वेंट्रिकल है, राइट वेंट्रिकल से ब्लड एंटर करेगा पुल्मोनरी आर्टरी के अंदर, और ये लेके जाएगी लंग्स तक। ये हो गया भाई लंग्स। जब ब्लड लंग्स तक पहुंचेगा तो यहाँ गैस एक्सचेंज हो जाता है। लंग्स के अंदर जो ऑक्सीजन थी वो तो इस इम्प्योर ब्लड में एंटर कर जाएगी, और इसकी जो CO2 थी वो लंग्स में चली जाएगी। जब हम सांस लेते हैं उस टाइम पे ऑक्सीजन एंटर कर जाती है, जब सांस छोड़ते हैं तो ये जो CO2 है ना ब्लड वाली, ये बाहर निकल जाती है। तो अब ब्लड हो गया ऑक्सीजनेटेड, मतलब प्योर ब्लड हो गया। इस ब्लड को, प्योर ब्लड को पुल्मोनरी वेन हार्ट तक पहुंचाएगी। ये आ गया प्योर ब्लड, ऑक्सीजन है इसके अंदर। तो एक तो ये रूट होता है ब्लड का, जो ये रूट है इसको बोलते हैं पुल्मोनरी सर्कुलेशन।
पुल्मोनरी सर्कुलेशन। दूसरी होती है सिस्टेमिक सर्कुलेशन। सिस्टेमिक सर्कुलेशन कौन सी है? जो मेन ओयोटा है, इस प्योर ब्लड को जब ये लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल से सारे बॉडी ऑर्गन्स तक, बॉडी टिश्यूज तक सप्लाई करेगा, ये मेन ओयोटा। ये आ गया भाई ब्लड लेके। अब सपोज ये कोई टिश्यू हो गया, टिश्यू के अंदर रेस्पिरेशन होता रहता है और CO2 बनती रहती है। तो जब ये प्योर ब्लड आएगा टिश्यूज तक, तो यहाँ भी गैस एक्सचेंज हो जाएगा, CO2 टिश्यू की CO2 ब्लड में एंटर कर जाएगी, ब्लड की ऑक्सीजन टिश्यूज तक पहुंच जाएगी, क्योंकि ऑक्सीजन चाहिए हमें रेस्पिरेशन के लिए। अब ब्लड हो गया है इम्प्योर, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। ये ब्लड वापस आएगा मेन वेन के थ्रू, जिसको हमें वेना केवा बोलते हैं, इसके थ्रू ये वापस राइट एंट्रम में एंटर करेगा, उसके बाद राइट वेंट्रिकल में पहुंचेगा। तो ये जो पुल्मोनरी आर्टरी है, ये फिर से इस डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लंग्स तक लेके जाएगी। इस तरह से ये साइकिल चलती रहती है। तो ये जो सर्कुलेशन है ना ब्लड की, इसको बोलते हैं सिस्टेमिक सर्कुलेशन। पुल्मोनरी सर्कुलेशन कौन सी होती है? हार्ट से गया ब्लड लंग्स तक, फिर वापस हार्ट तक। सिस्टेमिक में क्या आता है? हार्ट से गया ब्लड, फिर बॉडी टिश्यूज तक, फिर वापस हार्ट तक। तो ये होती है डबल सर्कुलेशन। इसका बेनिफिट क्या होता है कि हमें कंटिन्यूअसली ऑक्सीजन की सप्लाई मिलती रहती है। एक साइड में डीऑक्सीजनेटेड होता रहता है ब्लड, और दूसरी साइड में कंटिन्यूअसली ऑक्सीजनेटेड ब्लड बनता रहता है, और ये हमारे हार्ट के अंदर एंटर करता रहता है, जिसकी वजह से हमें कंटिन्यूअसली ऑक्सीजन की सप्लाई होती रहती है। अब पढ़ेंगे ब्लड वेसल्स के बारे में। ये जो ब्लड वेसल्स हैं, ये दो तरह के हैं। इसमें एक बात का ध्यान रखना है भाई, जो आर्टरी हैं वो ब्लड को हार्ट से दूर लेके जाती हैं, बॉडी ऑर्गन्स तक लेके जाती हैं। जितनी भी आर्टरी हैं वो सारे की सारी ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके जाती हैं। एक ये आर्टरी एक्सेप्शन है, पुल्मोनरी आर्टरी इज द ओनली आर्टरी विच कैरीज डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। ऐसे ही जो वेन्स हैं, वेन्स कौन से ब्लड वेसल्स होते हैं? जो सारे बॉडी ऑर्गन्स के ब्लड को इकट्ठा करके वेना केवा के थ्रू हार्ट तक पहुंचाते हैं। तो जितनी भी वेन्स हैं वो सारे के सारी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कलेक्ट करके हार्ट तक पहुंचाती हैं। पुल्मोनरी वेन एक्सेप्शन है, क्योंकि ये लंग से आती है और ये प्योर ब्लड लेके आती है। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। अब इनके बारे में डिफरेंस पढ़ेंगे, आर्टरी और वेन्स में क्या डिफरेंस है। आर्टरी और दूसरी है वेन। आर्टरी क्या करती है? टेक अवे ब्लड फ्रॉम हार्ट, हार्ट से दूर लेके जाती है। टेक ब्लड, वेन क्या करती है? हार्ट तक लेके आती है। टेक ब्लड टुवर्ड्स हार्ट और इनसाइड हार्ट। इनकी जो वॉल्स हैं, आर्टरी की जो वॉल्स हैं वो थिक होती हैं, थिक वॉल्स। इनकी जो वॉल्स हैं वो थिन होते हैं, वेन्स की वॉल्स थिन होती हैं। आर्टरी में जो ब्लड प्रेशर है वो ज्यादा होता है, हाई ब्लड प्रेशर। वेन्स में इनके बजाय ब्लड प्रेशर कम होता है, लो ब्लड प्रेशर।
इनका ल्यूमन नैरो है, दे हैव नैरो ल्यूमन, इसीलिए ब्लड प्रेशर ज्यादा होता है। नैरो ल्यूमन, इनका ल्यूमन वाइड होता है, वाइड ल्यूमन। दे डू नॉट हैव वॉल्स, इनके अंदर वॉल्स नहीं होती। दे डू नॉट हैव वॉल्स, VALVES वाली वॉल्स, दे हैव वॉल्स। अब देखो ये क्यों प्रेजेंट होती है इनमें, जैसे ये वेन है कोई, ये ऊपर की तरफ ब्लड लेके जाएगी, धीरे धीरे लेके जाती है, ब्लड प्रेशर भी कम होता है इनमें, तो वो ब्लड वापस नीचे जा सकता है। इसलिए टू चेक द बैक फ्लो ऑफ ब्लड, इनमें वेन्स के अंदर जगह जगह पे ऐसी वाल्स होती है, जैसे ब्लड ऊपर चढ़ गया ना तो ये क्लोज हो जाएंगे, ब्लड वापस नीचे नहीं जा पाएगा। आर्टरी को वाल्स की जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि इनमें ब्लड ब्लड प्रेशर है वो काफी हाई होता है। तो ये है मेन डिफरेंस है ये आर्टरी और वेन्स के बीच। अब पढ़ेंगे एसए नोड एवी नोड के बारे में। जो हार्ट साउंड्स हैं वो कैसे प्रोड्यूस होती हैं, एसए नोड क्या है, एवी नोड का क्या रोल होता है। तो पूरा कंप्लीट डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है भाई हार्ट का, बार बार ये इतने से में ही चल जाएगा काम। देखिए जो इंटर एंट्रियम सेप्टम है, राइट एंट्रियम में अपर साइड में इस सेप्टम के पास एक नोड लाइक स्ट्रक्चर है जिसको बोलते हैं एसए नोड, साइनो ऑरिकुलर नोड, ये है एसए नोड। इस एसए नोड की क्या खास बात है, सेल्फ एक्साइटेशन की प्रॉपर्टी है इसके अंदर, मतलब इलेक्ट्रिक इम्पल्स जनरेट करता है, ये इलेक्ट्रिक इम्पल्स जनरेट करता है। जब ये सारी हार्ट वॉल्स में पहुंच जाएंगी इलेक्ट्रिक इम्पल्स, इन्हीं की वजह से जो हार्ट है कंटिन्यूसली कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन इन्हीं की वजह से होती है, सिग्नल सेंड करती है। लेकिन जब ये इलेक्ट्रिक इम्पल्स जनरेट करता है उसमें एक दिक्कत आती है, ये चारों तरफ तो फैल जाती हैं, ओरिकल्स एंट्रियम में तो फैल जाएंगी ये चारों तरफ, लेकिन वेन वेंट्रिकल्स की वॉल में नहीं पहुंच पाती, क्योंकि ओरिकल्स और वेंट्रिकल्स के बीच में ये सेप्टा प्रेजेंट होते हैं, तो इनकी वॉल्स में यहाँ तक तो आ जाएंगे, नीचे नहीं जा पाए, और जानी चाहिए पूरे हार्ट में। तो इस प्रॉब्लम को अवॉइड करने के लिए एक और नोड प्रेजेंट है बिल्कुल इस सेप्टम के नज़दीक, उसको बोलते हैं एवी नोड, ओरिकुलो वेंट्रिकुलर नोड, क्योंकि ओरिकल वेंट्रिकल्स के ऑलमोस्ट बीच में प्रेजेंट होता है ये एवी नोड। एवी नोड में से फाइबर्स निकलते हैं, कनेक्टिंग टिश्यू का ग्रुप है ये, पहले तो इसको बोलते हैं बंडल ऑफ हिस। जो एवी सेप्टम है ना ये, इसमें से बंडल ऑफ हिस और इसमें से फाइबर निकलेंगे फिर। ये फाइबर्स फैले हुए होते हैं पूरे वेंट्रिकल्स की वॉल्स में। तो ये जो इलेक्ट्रिकल वेव्स थी, इलेक्ट्रिकल इंपल्स थी, इनको कैप्चर कर लेगा एवी नोड, एवी नोड इनको ट्रांसमिट करवा देगा वेंट्रिकल्स की वॉल्स में थ्रू बंडल ऑफ हिस, ये है बंडल ऑफ हिस।
और ये जो फाइबर्स हैं इनको बोलते हैं परकिंजे फाइबर्स। ये साइंटिस्ट का नाम उसी के नाम पे रख रखे हैं, ये भी साइंटिस्ट का नाम परकिंजे फाइबर्स। तो अब एक ए बी नोड की वजह से जो एस ए नोड ने जो इलेक्ट्रिक इम्पल्स जनरेट करी थी वो सारी वॉल्स में फैल जाती है बंडल ऑफ हिस के थ्रू और परकिंजे फाइबर्स के थ्रू। तो जो वेंट्रिकल्स हैं वो सिमल्टेनियसली कॉन्ट्रैक्ट कर पाते हैं उसकी वजह से। अब है हार्ट साउंड्स। जो हार्ट बीट है वो दो तरह की होती हैं भाई हार्ट साउंड्स, लब डब। लब डब। अब ये कैसे प्रोड्यूस होती हैं? देखो जब ब्लड वेंट्रिकल्स में एंटर करेगा, इस साइड में प्योर ब्लड है, इस साइड में इम्प्योर ब्लड है। जब ये फुल हो जाता है ब्लड का, तो ये जो बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड वॉल्स हैं एकदम से क्लोज हो जाती हैं, दे सडनली क्लोज टू चेक द बैक फ्लो ऑफ ब्लड फ्रॉम वेंट्रिकल्स टू एंट्रियम। जब ये क्लोज होती हैं बाइकस्पिड वॉल ट्राइकस्पिड वॉल तो एक कड़क की आवाज आती है अभी जिसको हम लब बोलते हैं। इट इज कॉल्ड फर्स्ट हार्ट साउंड, लब। ये कब प्रोड्यूस होती है? जब बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड वॉल्स क्लोज होती हैं एकदम से, ताकि वेंट्रिकल्स में से ब्लड वापस एंट्रम में ना एंटर करे। अब जब ये क्लोज हो जाती हैं तो ब्लड कहाँ एंटर करता है? लेफ्ट साइड में तो किस में एंटर करेगा? मेन ओयोटा के अंदर। और राइट साइड में किस में एंटर करेगा? पुलमोनरी आर्टरी के अंदर। अब इनकी ओपनिंग पे ये सेमिलुनर वॉल्स लगी हुई हैं। जब यहाँ से ब्लड इन ब्लड वेसल्स में एंटर कर जाएगा तो वापस ब्लड वापस भी आ सकता है वेंट्रिकल्स के अंदर। तो ये ब्लड इन ब्लड वेसल्स में से वापस ना आ पाए तो इनके माउथ पे जो ये सेमिलुनर वॉल है अब ये क्लोज हो जाएंगी एकदम से। उस टाइम पे इनके क्लोज होने से जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसको बोलते हैं डब। तो इस तरह से लब डब ये साउंड कंटिन्यूअसली प्रोड्यूस होती रहती है। तो इस लेक्चर में इतना ही रखेंगे भी। हार्ट के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ लिया, डबल सर्कुलेशन के बारे में पढ़ लिया, ब्लड वेसल्स हैं जो आर्टरी वेन्स हैं उनके डिफरेंस के बारे में पढ़ लिया, हार्ट साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है ये पढ़ लिया हमने। इससे नेक्स्ट लेक्चर में हम, ये था स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट था, और अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे वर्किंग ऑफ हार्ट। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं बस।